हेलो दोस्तों, आईके टूल्स में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप अपने मोबाइल की रिंगटोन के साथ में एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं, यानी कि नई नई और डिफरेंट रिंगटोन ट्राई करते रहते हैं, तो दोस्तों आप अपने मोबाइल की रिंगटोन के अंदर सिर्फ सॉन्ग रखते होंगे या फिर जो मोबाइल के अंदर जो डिफॉल्ट रिंगटोन होती है उसे ट्राई करते होंगे। लेकिन दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को एंड तक के देखेंगे तो आपको मैं एक ऐसी अमेजिंग ट्रिक बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने मोबाइल की रिंगटोन के अंदर 3D म्यूजिक डाल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब आप अपने मोबाइल की रिंगटोन के अंदर 3D म्यूजिक डाल सकते हैं और वो भी बहुत ही ज्यादा प्रोफेशनल और अमेजिंग रिंगटोन लगेंगी। दोस्तों, जो भी आपकी रिंगटोन को सुनेगा वो बहुत ही ज्यादा चौंक जाएगा और आपके दोस्त जो भी सुनेंगे आपकी रिंगटोन को तो बोलेंगे कि आपने इतनी 3D और अमेजिंग रिंगटोन कैसे सेट की, हमें भी बता दीजिए। तो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं इस ट्रिक के बारे में तो वीडियो को एंड तक के जरूर देखिए। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं अपने मोबाइल के अंदर 3D रिंगटोन को रखना, तो यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना होगा अपने मोबाइल के अंदर। यहाँ पर इसका नाम देख सकते हैं दोस्तों आप, 3D साउंड रिंगटोन्स। तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा दोस्तों, आप वहां से इजीली डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद में दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। ये थोड़ी देर लोडिंग हो रहा है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ दोस्तों ये एक ऐड आ सकता है क्योंकि ये फ्री ऐप है। इसके बाद में हमें बैक कर देना है। आप यहाँ देखेंगे दोस्तों बहुत सारी रिंगटोन यहाँ हमारे मोबाइल के अंदर आ चुकी है, वो भी 3D में। तो यहाँ पर दोस्तों आप कोई भी एक रिंगटोन अपने मोबाइल के अंदर सेट कर सकते हैं जो कि आपके रिंगटोन के ऊपर सुनाई देगी, या फिर आप अपने कॉन्टैक्ट के ऊपर भी रख सकते हैं। जैसे कि पर्सनल कॉन्टैक्ट है उसके ऊपर अलग रिंगटोन, या फिर अपने पेरेंट्स के रिंगटोन के ऊपर अलग रिंगटोन, आप यहाँ पर इस तरह से भी रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। और अगर आप अपने नोटिफिकेशन पे भी ये रिंगटोन रखना चाहते हैं तो इजीली यहाँ से रख सकते हैं। तो आपको मैं बता देता हूँ दोस्तों यहाँ पर ये किस तरह से बजेगी। यहाँ देख सकते हैं आप, तो ये बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और ब्यूटीफुल रिंगटोन है दोस्तों। ये 3D में है तो इसका जो साउंड है बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आ रहा है। जो भी सुनेगा तो आपके मोबाइल के अंदर आपसे ज़रूर पूछेगा कि आपने ये किस तरह से किया। तो इसको आपको रखना है दोस्तों। यहाँ पे आप कोई सी भी एक रिंगटोन रख सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे 3D कूल वाली रिंगटोन रख लेता हूँ दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह, यहाँ पर इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे इस तरह का फेस खुलेगा। तो यहाँ पर ये जो म्यूजिक वाला ऑप्शन है इस पर सेट कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों सेट है इसका आ जाएगा ऑप्शन। यहाँ पर आप देख सकते हैं रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म और कॉन्टैक्ट। तो इसमें आप दोस्तों किसी पर भी रख सकते हैं। जैसे कि हमें रिंगटोन पे रखना है तो यहाँ पर मैं रिंगटोन पे सेट कर देता हूँ दोस्तों। इसके बाद में यहाँ पर जो भी परमिशन मांग रहा है उसको अलाउ कर देना है और यहाँ पर बैक आ जाना है। बैक आने के बाद में फिर से परमिशन को अलाउ करना है दोस्तों। और यहाँ पर ये सेट हो चुकी है हमारी रिंगटोन। जो भी हमारी रिंगटोन है यहाँ पे सेट हो चुकी है। तो अब मैं दोस्तों आपको सुना देता हूँ यहाँ पे ये किस तरह की रिंगटोन बजेगी। बहुत ही खूबसूरत रिंगटोन है दोस्तों। आपकी जो भी मोबाइल की रिंगटोन को सुनेगा तो बहुत ही ज़्यादा चौंक जाएगा और अमेज हो जाएगा कि आपकी मोबाइल की रिंगटोन बहुत ही प्यारी और 3D में है। तो आपने किस तरह से ये किया है मुझे भी बता दीजिए। तो आपके दोस्त इसी तरह से चौंक जाएंगे दोस्तों। तो अगर आप भी अपने दोस्तों को 3D रिंगटोन रख के बहुत ही ज़्यादा चौंका देना चाहते हैं, वो आपसे ज़रूर पूछेंगे कि आपने इस तरह की रिंगटोन कहाँ से डाउनलोड की, हमें भी बता दीजिए उस एप्लीकेशन का नाम। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ शेयर कर दीजिए अपने व्हाट्सएप ग्रुप में और फेसबुक में दोस्तों। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल को अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक करके ऑल पर सेट कर दीजिए। तो दोस्तों, इतना करके आप मुझे जरूर से सपोर्ट कीजिए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। थैंक यू।